नमस्कार दोस्तों, नेचुरल लाइफ में आपका स्वागत है। सर्दी का मौसम आते ही सर्दी, जुकाम और कफ की प्रॉब्लम हर किसी को होने लगती है, क्योंकि ठंड के मौसम में हल्की सी भी लापरवाही हमें इसकी चपेट में ले जाती है। और बार बार दवाई खाने के बावजूद भी अगर आपका सर्दी, जुकाम और कफ दूर नहीं हो रहा या फिर आप इसकी चपेट में बहुत जल्दी आ जाते हैं, तो ये उपाय आपके लिए है। और दोस्तों, आप यह वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि ये जो उपाय है ये आपकी पुरानी से पुरानी सर्दी और कफ जैसी समस्या को दूर करने के लिए बहुत फायदेमंद है। तो चलिए ये जानते हैं कि कैसे आपको इस रेमेडी को बनाना है और कैसे इसका उपयोग करना है। सबसे पहले एक साफ बर्तन में हमें 1 गिलास पानी ले लेना है। अब इसे हम उबालने के लिए रखेंगे। अब हमें लेना है 10-12 काली मिर्च और 3 लौंग। इसे हम हल्का सा पीस लेंगे, उसके बाद इसमें डालेंगे। काली मिर्च और लौंग एंटीबैक्टीरियल होते हैं और इसमें काफी प्रमाण में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो हमारी इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं और खांसी, जुकाम तथा गले के इन्फेक्शन से हमें बचाते हैं। अब हम इसमें मिलाएंगे 1 चम्मच अजवाइन। अजवाइन एंटीबायोटिक की तरह काम करता है और हमें सर्दी, खांसी और सीने की जकड़न से तुरंत राहत देता है। अब हमें लेना है 7-8 फ्रेश तुलसी के पत्ते। तुलसी में 100 से भी अधिक औषधीय गुण होते हैं और ये सर्दी, खांसी और जुकाम को रोकने में तुरंत काम करती है और सर्दी से होने वाले बुखार को भी ये रोकती है। अब हमें लेनी है कच्ची हल्दी। कच्ची हल्दी से हमारे शरीर में गर्मी पैदा होती है और ये हमें सर्दी, जुकाम से लड़ने की ताकत देती है। हल्दी को कद्दूकस करके हमें 1 चम्मच डालना है। अब हमें लेना है गुड़। गुड़ हमारे शरीर के लिए बहुत ही गुणकारी है और इससे गले में होने वाली खराश से तुरंत राहत मिलती है। इसकी तासीर गर्म होने से ये हमारे शरीर में गर्मी पैदा करता है और गले की खराश और दर्द को जल्द ही ठीक करता है। इसमें बहुत ज्यादा आयरन होने से ये हमारे शरीर की इम्यूनिटी भी बढ़ाता है। तो गुड़ के बहुत सारे फायदे हैं और साथ ही साथ ये मीठा होने से काढ़े का टेस्ट भी अच्छा लगता है। इस काढ़े को हमें तब तक उबालना है जब तक इसकी क्वांटिटी आधी हो जाए। मतलब कि 1 गिलास पानी हमने लिया था, वो बॉईल होके आधा ग्लास हो जाए। ये हमारा काढ़ा रेडी हो चुका है। अब इसे छान लीजिए। ये हमारा काढ़ा हो चुका है रेडी। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इसका उपयोग आपको कब और कैसे करना है। इसका प्रयोग आप दिन में कभी भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे सुबह में लेंगे तो ज्यादा फायदेमंद हो रहेगा। काढ़े को लेते समय आपको ध्यान रखना है कि इससे लेने से 1 घंटा पहले और 1 घंटा बाद आपको कुछ खाना पीना नहीं है। इसे दिन में एक ही बार 1 ही कप लेना है। इस काढ़े के पहले इस्तेमाल से ही आपको सर्दी, खांसी और कफ, जुकाम जैसी परेशानियों से राहत देखने को मिलेगी और पुराने से पुरानी समस्या भी दूर होगी। आपको ये जानकारी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और आपके उन दोस्तों से भी इसे शेयर कीजिए जिनको ये समस्या है। साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह के यूजफुल वीडियोस आपको मिलते रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नए यूजफुल वीडियो के साथ हम फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।